Diseases caused by staphylococci. Our today's topic is diseases caused by staphylococci. So let's discuss the introduction. Staphylococci, they belong to the family Micrococcaceae. So Micrococcae, that is a family in bacterial classification which consists of gram-positive cocci. We all know gram-positive bacteria, they stain purple and they are spherical in shape, and which are arranged in tetrads or group. Tetrads means group of four or more than four, that is a cluster. Then the family is genus. Genus is denoted as Staphylococcus. The term Staphylococcus, it is derived from Greek. Staphyl means bunch of grapes. So just like a bunch of grapes, these spherical cells of Staphylococci, they are arranged in groups. Okay, so when you stain and in a slide, you'll observe bunches like this. So that's what is termed as Staphyl, bunch of grapes, and coccos means berries or spherical in shape. So meaning bacteria which occur in grape like clusters or berries. So these are Staphylococci. Okay, so Staphylococci is a group of bacteria which are gram positive and arranged in tetrads or clusters. Coming to the history of discovery of Staphylococci, Robert Koch in 1878, he was the first one to see this Staphylococci in pus samples from patients infected with Staphylococci. Louis Pasteur in 1880, he was the first to cultivate them in liquid medium. And in 1881, Sir Alexander Ongston, he named the bacteria as Staphylococcus. So, taxonomy of Staphylococci and relative group. According to 1986 edition of Burgi's Manual of Systemic Bacteriology, as you know, this is the manual which deals with bacterial classification. So the family is Micrococcaceae, as we have discussed, and it has four genus: Plenococcus, Micrococcus, Stomatococcus and Staphylococcus. In the genus Staphylococcus, they belong to the family Firmicutes and comprises of genus 1 in family 5 is Staphylococcaceae. Right, so that is a family. Then coming to the classification, these Staphylococci, different types of Staphylococci are there in this genus, different species are there. So they are classified on the basis of pigment production, whether they produce colors or their colonies are colored or not. So whether they produce pigment or not, on that basis Staphylococci mein jo different genus mein jo different species hai unko classify kiya gaya hai, jaise Staphylococcus aureus. The aureus, as its word indicates, aureus means golden yellow. So golden yellow pigmented colonies produce karta hai Staphylococcus aureus. Staphylococcus albus, it produces white colonies. You can see here ek hi plate par tino grow kiye hain. This is white colonies are of Staphylococcus albus. Here yellowish, that is Staphylococcus aureus, and here it is Staphylococcus albus. Staphylococcus citrus, it produces lemon yellow colonies. Citrus, it indicates the colonies which are related to the citrus fruit, lemon yellow colored. So these are here. So Staphylococcus aureus, albus and Staphylococcus citrus. On the basis of pathogenicity, these Staphylococci, they are included into two groups, pathogenic group and non-pathogenic group. Pathogenic includes only Staphylococcus aureus. So only pathogenicity means ability to cause disease. So Staphylococcus aureus hi hai jo pathogenic hai. Baki non-pathogenic mein aapke different varieties hai, different species hai. Staphylococcus epidermidis, Staphylococcus saprophyticus, Staphylococcus albus, Staphylococcus citrus and Staphylococcus hominis. On the basis of production of coagulase is an enzyme which brings about coagulation of fibrin around the bacterial cell when it causes infection in human body. The human blood mein jo fibrin hota hai, fibrin protein, usko coagulate kar dete hain. Ye coagulase enzyme. Aur is tarike se infection cause karne mein help karta hai bacteria ko. To coagulase production ke hisab se coagulase positive aur coagulase negative mein classify kiya hai. To coagulase positive hota hai Staphylococcus aureus, while coagulase negative hote hain Staphylococcus epidermidis and Staphylococcus saprophyticus. Right, so this was the classification, first on the basis of pigment, next on the basis of pathogenicity, and third on the basis of coagulase production. Next, certain facts related to Staphylococci and Staphylococcal diseases. Over 30 different types of Staphylococci can infect humans, but most infections are caused by Staphylococcus aureus. 20 to 30% of humans are long-term carriers as part of the normal skin flora, nostrils and lower reproductive tract of the women.
देन द स्टेफाइलोकोकाई नॉर्मली हमारी बॉडी में होता है स्किन पे, नॉस्ट्रल्स में एंड लोअर रिप्रोडक्टिव ट्रैक में. स्टेफाइलोकोकस ओरियस कैन कॉज माइनर स्किन इन्फेक्शंस एंड समटाइम्स इट कैन इवन कॉज लाइफ थ्रेटनिंग डिजीजेस, डेडली डिजीजेस भी कॉज करता है जो हम आगे पढ़ेंगे. वन ऑफ द फाइव मोस्ट कॉमन कॉजेज ऑफ हॉस्पिटल एक्वायर्ड इन्फेक्शंस एंड वूंड इन्फेक्शंस फॉलोइंग सर्जरी. हॉस्पिटल से होने वाले इन्फेक्शंस जिनको हमने उसे नोजोकोमियल और ऑपरचुनिस्टिक इन्फेक्शंस बोला था वो, और वूंड के इन्फेक्शंस कॉज करने में स्टेफाइलोकोकाई बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है. ठीक है, सर्जरी के बाद किसी भी व्यक्ति की जो इम्यूनिटी है वीक होती है, उस टाइम पर स्टेफाइलोकोकल इन्फेक्शंस हो सकते हैं. Each year, around 5 lakh patients get infected and up to 50,000 deaths occur in US hospitals mainly because of the infections caused by Staphylococcus aureus. एक नई वैरायटी डेवलप हो रही है स्टेफाइलोकोकस ओरियस की, जिसको हम बोलते हैं मेथिसिलिन रेजिस्टेंट स्टेफाइलोकोकस ओरियस और मार्सा MRSA. दीज आर एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट बैक्टीरियम, मल्टी ड्रग रेजिस्टेंट बैक्टीरियम. ये एंडेमिक है आज की डेट में इंडिया में और मेजर इन्फेक्शंस कॉज करते हैं. सो दैट्स वाई इट इज इम्पॉर्टेंट टू स्टडी द इन्फेक्शंस कॉज बाय स्टेफाइलोकोकाई. सो लेट अस फर्स्ट टॉक अबाउट स्टेफाइलोकोकस ओरियस, क्योंकि मेनली पैथोजेनिक वेराइटी यही है इस ग्रुप की. सो फर्स्ट इज लेट अस टॉक अबाउट इट्स मॉर्फोलॉजी. एज वी डिस्कस, स्टेफाइलोकोकाई आर स्फेरिकल इन शेप, अबाउट 1 micrometer इन डायमीटर, एंड दे आर अरेंज इन ग्रेप लाइक क्लस्टर्स. दे आर नॉन मोटाइल, दैट मीन्स दे डू नॉट हैव फ्लैजिला, दे डू नॉट फॉर्म स्पोर्स. ओके, सो दे दैट मीन्स दे डू नॉट फॉर्म स्पोर्स, तो हम उनको इजिली किल कर सकते हैं थोड़ा हाई टेम्परेचर यूज करके, एंड दे विल नॉट सर्वाइव फॉर लॉन्ग इन सॉइल और न्यूट्रिशनल लेस एनवायरमेंट में. देन क्योंकि वो स्पोर नहीं बना पाते हैं. नॉन कैप्सुलेटेड, आसपास कैप्सूल नहीं है, सेलवॉल है, सेलवॉल के ऊपर जो कैप्सूल का लेयर होता है वो नहीं है, बट सम ऑफ द स्ट्रेन्स दे हैव कैप्सूल्स. स्टेन रेडिली विथ एनिलीन डाय एंड यूनिफॉर्मली विथ ग्राम पॉजिटिव, इजिली ग्राम पॉजिटिवली स्टेन होते हैं और क्रिस्टल वॉलेट जैसे डाइज इनको इजिली स्टेन कर देते हैं, स्टेनिंग में कोई इश्यूज नहीं आते. सो दिज आर माइक्रोस्कोपिक, ये स्कैनिंग इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपिक इमेज है स्टेफाइलोकोकाई की. यू कैन सी द बंचेस, यहाँ पर ये ग्राम स्टेनिंग के पिक्चर्स हैं इस साइड पे, राइट हैंड साइड पे. सो नेक्स्ट वी कम टू द कल्चरल कैरेक्टरिस्टिक्स. Cultural characteristics, staphylococci, they are aerobic and facultatively anaerobic. That means they can survive in aerobic environment, but they can also survive in the absence of oxygen. They mostly grow at temperature about 10 degree centigrade to 42 degree centigrade, and the optimum temperature for their growth is 37 degree centigrade. The pH is near about neutral to towards alkaline, 7.4 to 7.6. On neutron agar, they form golden yellow and opaque colonies. You can see a picture here. So they form golden yellow and opaque colonies. The colonies are smooth, having shiny surfaces, small, 2 to 4 millimeter in diameter, circular, convex, smooth and easily emulsifiable. उसको पानी में आप मिक्स करो तो इजिली इमल्सिफाई हो जाती है पानी में कॉलनीज, एंड यू कैन इजिली प्रिपेयर अ स्लाइड. मैक्सिमम पिगमेंट प्रोडक्शन इट अकर्स एट 22 डिग्री सेंटीग्रेड एंड ओनली इन एरोबिक कंडीशन. ओके, सो दिस आर द कॉलनी कैरेक्टर्स ऑन न्यूट्रन अगर. सेम ऑन मकाउकी अगर, दे फॉर्म स्मॉलर कॉलनीज देन दोज ऑन न्यूट्रन अगर एंड अ पिंक कलर ड्यू टू लैक्टोज फर्मेंटेशन के कारण. मकाउकी अगर पर ये पिंक कलर कॉलनी प्रोड्यूस करती हैं. सो दे आर एसिडिक, लैक्टोज फर्मेंटिंग बैक्टीरिया है जो लैक्टोज शुगर को फर्मेंट करता है. Blood agar, this is a special type of agar in which neutron rod type medium is used, and in it after sterilization sheep and rabbit blood is added, sterile rabbit blood, so that it forms blood agar. This agar, as blood is added, it is reddish in color. And when colonies are streaked, and colonies are streaked on bacteria like Staphylococcus aureus and other bacteria are streaked, they bring about, they lyse the red blood cells. There are three types of lysis of red blood cell. One is alpha lysis, beta lysis and gamma lysis. We'll discuss it later. Now here, the Staphylococcus aureus, it shows beta hemolysis. That means lysis of red blood cells. And beta type of hemolysis, it means complete lysis of red blood cells. Due to complete lysis of red blood cells around these colonies, there is a zone of clearance around these
colonies. You can see the blood, red blood cells have totally hemolyzed and there is a clear zone around the colonies. Okay, so this and this is a major classification or major identification factor in pathology labs to identify which type of bacteria is, because some bacteria they bring about alpha hemolysis, some bring about beta hemolysis and some bring about gamma hemolysis. Alpha hemolysis is incomplete hemolysis and in that case colonies ke aas pas greenish color ka jo zone hai wo produce hota hai, jaise Streptococcus pneumoniae wo produce karta hai alpha hemolysis. Staphylococcus aureus, it brings about beta hemolysis, which means complete hemolysis or colony ke aas pas you will find a clear zone. Gamma hemolysis mein koi hemolysis nahi hoti hai and it leads to change in color of the blood agar media to brownish color, right? So ye Staphylococcus aureus, it gives beta hemolysis, that means complete hemolysis, aur ye identification mein help karta hai pathology lab walon ko ki jo bacteria hai wo Staphylococcus aureus hai ya kisi aur bacteria ka infection hua hai. Theek hai. On mannitol salt agar, mannitol salt agar ek selective as well as differential medium hai jo jisme salt concentration high hota hai. Staphylococcus aureus is a bacterium which can survive up to 10% salt. Neutron agar mein hum salt dalte hain lekin woh sirf 0.5% hota hai, lekin mannitol salt agar mein hum lagbhag 7.5% tak salt dalte hain. 7.5% salt ki presence mein bahut hi kam bacteria grow hote hain, usme se ek hai Staphylococcus aureus. Aur Staphylococcus aureus salt ki presence mein grow hone ke alawa mannitol sugar jo hai is media mein usko ferment karta hai aur uski colonies appear yellow, jo yahan par left hand side mein aapko show ki hui hai. ऐसे ही दूसरा बैक्टीरियम है स्टेफालोकोकस एपिडर्माइडिस, वो सॉल्ट के प्रेजेंस में तो ग्रो होता है लेकिन मैनिटॉल को फर्मेंट नहीं करता है. क्योंकि वो मैनिटॉल को फर्मेंट नहीं कर पाता है इसलिए स्टेफालोकोकस एपिडर्माइडिस की कॉलोनीज जो है वो पिंक कलर की ही है, वाइल स्टेफालोकोकस ओरियस की कॉलोनीज आर येलो कलर. ये एक सिलेक्टिव मीडियम है जो स्पेशली फूड पॉइजनिंग के केस में ये फाइंड आउट करने के लिए कि फूड पॉइजनिंग स्टेफालोकोकस ओरियस से हुई है ये आइडेंटिफाई करने में मैनिटॉल सॉल्ट अगार पैथोलॉजी लैब में हेल्प करता है, राइट. A variety of biochemical properties are also exhibited by Staphylococcus aureus. The first one is catalase positive. Here you can see a test करते हैं, ये जो saline है, sterile saline, उसका drop रखते हैं, उसमें colony Staphylococcus aureus की colony emulsify करते हैं and फिर one or two drops add किए जाते हैं catalase test के. अगर one or two drops add किए जाते हैं H2O2 के, hydrogen peroxide के. अगर बैक्टीरिया कैटलेज एंजाइम सिंथेसाइज करता है तो इमीडिएटली विद इन 15 टू 20 सेकेंड्स ये ऐसे बबल्स डेवलप होते हैं बिकॉज ऑफ कन्वर्जन ऑफ H2O2 हाइड्रोजन परऑक्साइड टू H2O एंड ऑक्सीजन. ये जो बबल्स हैं ये ऑक्सीजन के हैं एंड कैटलेज एंजाइम बहुत ही फास्ट एंजाइम है इसलिए विद इन सेकेंड्स बहुत सारे ऑक्सीजन के बबल्स निकलते हैं जो यहाँ पर डिस्प्ले हो रहा है. दिस स्लाइड इट शोज नेगेटिव कैटलेज टेस्ट क्योंकि यहाँ पर कोई बबल्स जनरेट नहीं हुए हैं. कैटलेज इज एन एंजाइम विच एरोबिक बैक्टीरिया हैव. एरोबिक मेटाबॉलिज्म के दौरान जब ऑक्सीजन सेल के अंदर होता है तो उस टाइम पर ऑक्सीजन के रिएक्शंस के साथ साथ मेटाबॉलिज्म के साथ साथ सुपर ऑक्साइड रेडिकल बनता है सेल्स में. ये सुपर ऑक्साइड रेडिकल जो है हाईली टॉक्सिक है, हाईली रिएक्टिव है, जो डीएनए प्रोटीन से रिएक्शन करके उनको डैमेज कर सकता है. तो सेल्स खुद को इस सुपर ऑक्साइड रेडिकल के नेगेटिव इफेक्ट से बचाने के लिए एक एंजाइम बनाते हैं जिसका नाम है सुपर ऑक्साइड डिसम्यूटेज, SOD जिसको शॉर्ट में बोलते हैं. तो सुपर ऑक्साइड डिसम्यूटेज पहले इस सुपर ऑक्साइड को कन्वर्ट करता है H2O2 में. नाउ सुपर ऑक्साइड रेडिकल तो हट गया लेकिन बना क्या, H2O2. H2O2 इज अगेन टॉक्सिक टू द सेल. तो H2O2 को एक एंजाइम है हाइड्रोजन परऑक्सीडेज, हाइड्रोजन परऑक्साइड नाम है H2O2 का, तो एंजाइम का नाम है हाइड्रोजन परऑक्सीडेज. और दूसरा एंजाइम है कैटलेज, वो इस H2O2 को सेल में कन्वर्ट करते हैं वापस किस में, H2O और ऑक्सीजन में. नाउ H2O एंड ऑक्सीजन आर नॉन टॉक्सिक एंड नॉट दैट रिएक्टिव इन सेल. तो एरोबिक बैक्टीरिया के पास कैटलाइज एंजाइम का होना जरूरी है तभी ये सारे कन्वर्जन्स
होंगे और H2O2 जो सेल में बना है वो कन्वर्ट होगा नॉन टॉक्सिक H2O और ऑक्सीजन में. तो कैटलेज का प्रेजेंस इट इंडिकेट्स दैट दिस इज एरोबिक बैक्टीरिया. जो एनोरोबिक बैक्टीरिया होते हैं उनके पास ये हाइड्रोजन परऑक्साइडेज, सुपर ऑक्साइड डिस्म्यूटेज और कैटलेज एंजाइम नहीं होते हैं, इसलिए वो ऑक्सीजन के प्रेजेंस में सर्वाइव नहीं कर पाते हैं एनोरोबिक बैक्टीरिया. ठीक है, तो कैटलेज टेस्ट ये भी एक पैथोलॉजिकल टेस्ट है, ये हेल्प करता है आइडेंटिफाई करने में कि बैक्टीरिया एरोबिक है एनोरोबिक है. सो दिस कैटलेज टेस्ट इट हेल्प्स इन फाइंडिंग दिस. दूसरा टेस्ट है ऑक्सीडेज. ऑक्सीडेज अगेन एक एंजाइम है जो कि ऑक्सीडेशन एबिलिटीज को चेक करता है सेल के. तो एक एंजाइम बनाते हैं दैट इज ऑक्सीडेज, जो जिसके लिए एक फिल्टर पेपर स्ट्रिप पर एक केमिकल लगाया जाता है पैराफिनाइल डायमाइन डेरिवेटिव्स. जब उनको इस पे कोट किया जाता है, इस पेपर स्ट्रिप को उसमें सोक किया जाता है सॉल्यूशन में और फिर वायर लूप से लेकर के बैक्टीरियल सेल्स को इसके एंड्स पर स्ट्रीक किया जाता है, ऐसे स्प्रेड किया जाता है, इमल्सिफाई किया जाता है. अगर विद इन 15 to 20 seconds पर्पल कलर का जो है रिएक्शन डेवलप होता है तो दैट मीन्स द बैक्टीरिया इज ऑक्सीडेज पॉजिटिव. अगर नहीं डेवलप होता है तो बैक्टीरिया इज ऑक्सीडेज नेगेटिव. सो ये जो है ये स्टेफेलोकोकस ओरियस इट इज ऑक्सीडेज नेगेटिव. ये सिर्फ आपको दिखाने के लिए बताया गया कि व्हाट इज ऑक्सीडेज पॉजिटिव एंड व्हाट इज ऑक्सीडेज नेगेटिव. इसके अलावा और भी बहुत सारे टेस्ट हैं, जैसे इंडोर प्रोडक्शन है, मिथाइल रेड टेस्ट है, यूरिएज का टेस्ट है, जिलेटिन की हाइड्रोलिसिस है, नाइट्रेट का रिडक्शन टू नाइट्रेट है, फॉस्फेटेज एंजाइम का प्रोडक्शन, डीएनएज एंजाइम का एंड कोगुलेज एंजाइम का प्रोडक्शन. ये सारे जो बायोकेमिकल टेस्ट हैं ये दे आर बेस्ड ऑन द एंजाइम्स विच आर पजेस बाय अ बैक्टीरियल जीनस एंड अ बैक्टीरियल स्पीशीज. इन सारे टेस्ट का कॉम्बिनेशन, कोई पॉजिटिव है कोई नेगेटिव है, ठीक है, ये सारे टेस्ट का जो कॉम्बिनेशन है ये हेल्प करता है पैथोलॉजी लैब्स में आइडेंटिफाई करने में कि कौन सा बैक्टीरिया है और किसने इन्फेक्शन कॉज किया है. इनका एक कॉम्बिनेशन, एक कोड बनाता है प्लस माइनस का, जो हेल्प करता है पैथोलॉजिकल डायग्नोसिस में, जिसको हम आगे डायग्नोसिस, डिजीज डायग्नोसिस में आगे पढ़ेंगे. ओके, सो अभी के लिए इतना काफी है. नेक्स्ट, टॉकिंग अबाउट रेजिस्टेंस ऑफ स्टेफेलोकोकस ओरियस. स्टेफेलोकोकस ओरियस इट कैन रिमेन वायबल फॉर 3 to 6 months बाहर एनवायरमेंट में. फ्रॉम ड्राइड पर्स्ट में से अगर इनको आइसोलेट करें तो 3 to 6 months तक ये सेल सर्वाइव कर सकते हैं. ठीक है, दे कैन इवन विदस्टैंड 60 degrees ऑफ सेंटीग्रेड ऑफ टेम्परेचर फॉर अबाउट 30 minutes. सो देयर TDP पढ़ा था मैं, थर्मल डेथ पॉइंट 62 degrees centigrade फॉर 30 minutes के लिए है. तो अगर मुझे किसी भी चीज़ को स्टरलाइज करना है या उस पर अगर मुझे पता है स्टेफेलोकोकस ओरियस हो सकता है तो हैव टू टेक इट टू हायर टेम्परेचर एंड एक्सपोज दैट मटीरियल टू हायर टेम्परेचर 65 degrees centigrade और सो फॉर मोर देन 30 minutes, तभी इसके सेल्स किल होंगे. सम ऑफ दी बैक्टीरियल जो स्ट्रेन्स हैं स्टेफेलोकोकस ओरियस की, दे रिक्वायर हीटिंग फॉर अबाउट 80 degrees centigrade फॉर 1 hour टू बी किल. तो कई बार इससे ज्यादा टेम्परेचर भी हमको यूज करना पड़ सकता है. हीट रेजिस्टेंट वेराइटीज हैं, दे कैन ग्रो एट हाई टेम्परेचर 45 degrees centigrade पर ग्रो हो सकते हैं एंड दे कैन इवन गो टू 80 degrees centigrade. इसलिए स्टरलाइजेशन का टेम्परेचर आपको पता हो तो हमेशा 121 degrees centigrade एंड अबव रखा गया है ताकि मैक्सिमम बैक्टीरियल स्पीशीज जो है वो वहां से किल आउट हो सके. मोस्ट ऑफ दी स्ट्रेन्स दे ग्रो एट 10% NaCl कंसेंट्रेशन. ठीक है, 10% सॉल्ट कंसेंट्रेशन तक में सर्वाइव कर सकते हैं. दे हैव किलिंग इफेक्ट यूजिंग एनिलीन डाइज. एनिलीन डाइज यूज करके हम इनको बैक्टीरियसिडल दैट मीन्स स्टेफेलोकोकस ओरियस को किल कर सकते हैं. जैसे क्रिस्टल वॉयलेट जिसका कंसेंट्रेशन इज 1 in 5 lakhs में हो तो भी चलेगा, एंड ब्रिलियंट ग्रीन जैसा डाय जो एनिलीन डाय है 1 in 10 lakhs में भी चलेगा, बहुत कम कंसेंट्रेशन होगा तो भी किल कर देगा. देयर इज 1% फिनॉल फॉर 15 minutes. इसलिए फिनॉल अगर हम यूज कर रहे हैं तो उसका कंसेंट्रेशन 1% से ज्यादा होना चाहिए एंड द ट्रीटमेंट टाइम शुड बी फॉर मोर देन 15 minutes. मर्क्यूरी पेरोक्साइड 1% सॉल्यूशन है, वो किल कर सकता है इसको विद इन 10 मिनट्स में. ओके, सो दीज आर ये जो सारी स्ट्रेटजीज हैं, दे आर यूज वाइल ट्रीटमेंट और वाइल डिसइंफेक्शन और सो. दिस बैक्टीरिया इट ऑल्सो शोज रेजिस्टेंस टू अ वंडरफुल एंटीबायोटिक दैट इज पेनिसिलिन विच इज वाइडली यूज. एंड द रेजिस्टेंस टू दिस पेनिसिलिन एंटीबायोटिक इज ऑफ 3 types. ये 3 type की एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस शो करता है. एक एंजाइम प्रोड्यूस करता है जिसका नाम है बीटा लैक्टामेज. पेनिसिलिन एंटीबायोटिक में एक रिंग होती है जिसको हम बोलते हैं बीटा लैक्टम रिंग, और पेनिसिलिन से मिलती जुलती जितनी एंटीबायोटिक्स हैं उनको बीटा लैक्टम एंटीबायोटिक्स कहा जाता है. जितने भी बैक्टीरिया इस पेनिसिलिन को रेजिस्टेंट होते हैं वे एक एंजाइम बनाते हैं जिसको नाम दिया गया है बीटा लैक्टामेज.
ये बीटा लैक्टामेज एंजाइम पेनिसिलिन में प्रेजेंट बीटा लैक्टम रिंग को डिग्रेड कर देता है, जिसके कारण एंटीबायोटिक का असर खत्म हो जाता है और बैक्टीरिया इस एंटीबायोटिक को रेजिस्टेंट हो जाता है। ठीक है, अगर हमें ऐसे किसी रेजिस्टेंट बैक्टीरिया का इन्फेक्शन हुआ है और हम पेनिसिलिन एंटीबायोटिक लेते हैं तो वो दवाई असर नहीं करेगी। ऑल्टरेशन पेनिसिलिन बाइंडिंग प्रोटीन, ऐसा प्रोटीन जो पेनिसिलिन को बाइंड करके स्टाफिलोकोकस ओरियस सेल के अंदर पहुंचाता है उस पेनिसिलिन को, ताकि पेनिसिलिन काम कर सके, तो उस पेनिसिलिन जो पेनिसिलिन है वो पहले एक प्रोटीन को बाइंड करती है सेल मेम्ब्रेन पर जो प्रोटीन है, और फिर सेल के अंदर एंटर होती है, तो वो प्रोटीन को ही मॉडिफाई कर देते हैं, जिससे वो प्रोटीन पेनिसिलिन को बाइंड ही नहीं करता है और पेनिसिलिन सेल के अंदर नहीं पहुंच पाती है। डेवलपमेंट ऑफ टॉलरेंस टू प्रोटीन, पेनिसिलिन का जो मोड ऑफ एक्शन है वो सेल वॉल ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया में सबसे ज्यादा इफेक्टिव है, क्योंकि वो सेल वॉल सिंथेसिस को रोकती है। ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया में जो पेप्टिडोग्लाइकन सेल वॉल है उसकी सिंथेसिस नहीं होगी तो ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया सर्वाइव नहीं कर पाएंगे, तो कुछ बैक्टीरिया दूसरे तरीकों से भी पेनिसिलिन को रेजिस्टेंस डेवलप करते हैं। ठीक है, बैक्टीरियम इन इस केस में जहां पर बैक्टीरिया पेनिसिलिन को रेजिस्टेंट है वहां पर बैक्टीरिया की ग्रोथ रुक जाती है पर सेल किल नहीं होता है। मोमेंट पेनिसिलिन का डोजेज का लेवल बॉडी में कम होगा वो फिर से ग्रो होना स्टार्ट हो जाएंगे। सो पेनिसिलिन जो है बीटा लैक्टामेज है, पेनिसिलिनेज या बीटा लैक्टामेज एंजाइम प्रोड्यूस करके स्टाफिलोकोकस इस एंटीबायोटिक से लड़ सकता है। एंटीबायोटिक प्रोड्यूसिंग पेनिसिलिन बाइंडिंग प्रोटीन जो है उसको अल्टर कर सकता है, एंड इट कैन ऑल्सो चेंज द बैक्टीरियल सरफेस रिसेप्टर्स जो, और इस टाइप से जो बहुत सारे बीटा लैक्टामेज रेजिस्टेंट पेनिसिलिन जैसे मेथिसिलिन और क्लोक्सासिलिन है वो भी इनएक्टिव हो जाती हैं, क्योंकि ये भी पेनिसिलिन से मिलती जुलती एंटीबायोटिक है जिनके पास बीटा लैक्टम रिंग है। और इसी तरीके से स्टाफिलोकोकस ओरियस बहुत सारी एंटीबायोटिक को रेजिस्टेंट हो गया, और इसलिए हम उसको बोलते हैं मल्टी ड्रग रेजिस्टेंट बैक्टीरियम, या हम उसे बोलते हैं मार्सा, दैट इज मेथिसिलिन रेजिस्टेंट स्टाफिलोकोकस ओरियस। एपिडेमिक मेथिसिलिन रेजिस्टेंट स्टाफिलोकोकस ओरियस उसको हमने नाम दिया है ई मार्सा, जो इंडिया में एपिडेमिक फॉर्म ले चुका है। एंड दिस टाइप ऑफ बैक्टीरिया दे मे ऑल्सो हैव इफेक्ट्स ऑन इरिथ्रोमाइसिन, टेट्रासाइक्लिन, एमिनोग्लाइकोसाइड्स एंड इवन हैवी मेटल्स, उनसे फिर इनको कंट्रोल किया जाता है। नेक्स्ट वी विल टॉक अबाउट पैथोजेनिसिटी एंड विरुलेंस फैक्टर्स। पैथोजेनिसिटी मीन्स एबिलिटी टू कॉज डिजीज, एंड विरुलेंस मीन्स द स्ट्रेंथ ऑफ द डिजीज कॉज, या डिजीज के लिए कितने फैक्टर्स रिस्पॉन्सिबल हैं, या उस डिग्री की व्हाट इज द डिग्री ऑफ दैट डिजीज की सीवियरिटी की। पैथोजेनिसिटी ऑन द बेसिस ऑफ सोर्स ऑफ इन्फेक्शन, एक्सोजेनस हो सकता है पेशेंट या कोई कैरियर जो है वो डिजीज ट्रांसमिट कर सकता है, स्टाफिलोकोकस ओरियस को ट्रांसमिट कर सकता है। कई बार एंडोजेनस होता है हमारी बॉडी का, क्योंकि नॉर्मल फ्लोरा है तो नॉर्मली हमारी बॉडी में होता है, लेकिन एक जगह से एक पार्ट में जहां पर वो नॉर्मल फ्लोरा है वहां से उठकर किसी दूसरे पार्ट पे जाता है, ऐसी जगह जाता है जहां पर वो इन्फेक्शन कॉज कर पाए, या ऐसी जगह उसको मिल जाती है ड्वेल होने की जहां पर स्टाफिलोकोकस ओरियस इन्फेक्शन कॉज कर सके कोलोनाइज साइट पे, तो देन ऑल्सो इट कैन कॉज इन्फेक्शन। मोड ऑफ ट्रांसमिशन में इट इज ट्रांसमिटेड फ्रॉम कॉन्टैक्ट, डायरेक्ट या इनडायरेक्ट कॉन्टैक्ट के थ्रू, फ्रॉम पर्सन टू पर्सन इज डायरेक्ट कॉन्टैक्ट, इनडायरेक्ट में थ्रू नॉन लिविंग ऑब्जेक्ट्स। ओके, इनहेलेशन ऑफ इन्फेक्टेड समटाइम्स एयरबोर्न पार्ट ड्रॉपलेट्स हैं उनके इनहेलेशन के थ्रू भी स्टाफिलोकोकस ओरियस जो है वो ट्रांसमिट हो सकता है। ओके, अ वैरायटी ऑफ विरुलेंस फैक्टर्स हैं स्टाफिलोकोकस ओरियस के पास एक एंडलेस लिस्ट है। इस एंडलेस लिस्ट को हमने थ्री मेजर कैटेगरीज में डिटरमाइन किया है। ये इंपॉर्टेंट है विरुलेंस फैक्टर्स, इसके फर्स्ट आर द सेल वॉल एसोसिएटेड स्ट्रक्चर्स, ऐसी चीजें जो बैक्टीरियल सेल के सेल वॉल पर हैं और जो सेल को हेल्प करेंगी इन्फेक्शन कॉज करने में। हमने बोला था मोस्टली कैप्सूल नहीं है इनके पास, लेकिन कुछ स्ट्रेन हैं जो पैथोजेनिक स्ट्रेन है स्टाफिलोकोकस ओरियस के, उनके पास कैप्सूल होता है। कैप्सूल हेल्प करता है होस्ट सेल से एडियर होने में, तो स्टाफिलोकोकाई होस्ट सेल हमारी ह्यूमन बॉडी के सेल से अटैच हो पाता है बिकॉज ऑफ इट्स कैप्सूल, क्योंकि कैप्सूल स्लाइमी चिपा सा लेयर होता है जो फेगोसाइटोसिस से बचाता है। फेगोसाइटोसिस से बच गया सेल और फिर वो हमारी बॉडी में कोलोनाइज कर सकता है, होस्ट सेल को बाइंड कर सकता है और वहां पे रेप्लिकेट हो सकता है। अनदर सेल वॉल एसोसिएटेड स्ट्रक्चर इज पेप्टिडोग्लाइकन। पेप्टिडोग्लाइकन इज द पार्ट ऑफ सेल वॉल ऑफ ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया, एंड इट इनहिबिट्स इन्फ्लेमेटरी रेस्पॉन्स, इम्यून सिस्टम के इन्फ्लेमेटरी रेस्पॉन्स को रोकता है। सेल वॉल एसोसिएटेड स्ट्रक्चर्स में थर्ड इज प्रोटीन ए। प्रोटीन ए इट बाइंड्स टू द एफसी रीजन ऑफ द आईजीजी एक्जर्टिंग एंटीऑप्सोमिन एंड देयरफॉर स्ट्रांगली एंटीफेगोसाइटिक इफेक्ट। ये फेगोसाइटोसिस से अगेन प्रोटीन ए हेल्प करता है।
cell wall's associated structure mein next is clumping factor ya coagulase bound factor is causes organism to clump in the presence of plasma. Plasma ke presence mein clumps bana lete hain jisse again phagocytosis se bach jate hain. To humare WBCs se bach gaye to ab easily bacteria infection cause kar sakta hai. Another category of virulence factors mein hai extracellular toxins jo cell ke bahar toxins secrete karte hain, toxic chemical compound secrete karta hai ye bacteria. Usme jaise humne pehle baat kari hemolysins to alpha, beta, gamma and delta char type ke hemolysin ye secrete karta hai. Hemolytic, dermonecrotic and leukocidal. Blood cells ko lyse karta hai, necrosis karata hai and then leukocytes ko kill karta hai. WBCs को किल करता है. Extracellular toxin में दूसरा है leukocidin, that is penton valentine factor बोलते हैं जिसको. It kills WBC by producing holes in their cell membrane. RBCs किल कर दिए, WBCs किल कर दिए. Next comes the enterotoxin. Enterotoxin means intestinal toxin. It acts on the enterotoxin to cause illness. ये nervous system पर create करता है and it can even cause illness. Another extracellular toxin is TSST, that is toxic shock syndrome toxin. ये produce करता है fever, skin पे rashes, diarrhea, conjunctivitis and death due to shock. Death भी हो सकती है कई बार shock के कारण. ये एकदम syndrome type of toxin जो एक साथ बहुत सारे effect show करती है. ठीक है. Exfoliative toxin. तो exfoliating toxin है. It breaks intracellular bridges in the stratum granulosum of epidermidis and causes its separation from underlying tissue, resulting in a blistering and exfoliating disease of skin. Skin की layers निकलने लगती हैं क्योंकि जो intracellular bridges हैं उनको तोड़ देता है और cell की जो layers ऊपर की skin की layers वो निकलने लगती हैं because of this exfoliative toxin. Toxin is a chemical compound which is secreted by a cell. तो इतने type के toxins Staphylococcus aureus secrete करता है. Another category of virulence factor are the extracellular enzymes. ऐसे enzyme जिनको cell अपने cell के बाहर secrete करता है to enter the host body और वहाँ पर host body के systems को damage करता है. First are the free coagulase enzyme. जैसे पहले भी हमने बात करी, ये plasma को clot करता है and ये plasma में present जो भी CRF है इनको coagulate करता है, binding to prothrombin को bind करता है and convert करता है fibrinogen को fibrin में, जिससे कि clot या coagulation होता है बॉडी में और ये फेगोसाइटोसिस से बचाता है स्टेफिलोकोकस ओरियस को. नेक्स्ट इज स्टेफिलोकाइनेज. इट डिग्रेड्स फिब्रीन क्लॉट्स. ये फिब्रीन के क्लॉट्स को डिग्रेड कर देता है स्टेफिलोकाइनेज, जो फर्दर आगे हेल्प करता है इन्फेक्शन कॉज करने में. हाइलुरोनिडेज, ये अगेन एक एंजाइम है. इट हाइड्रोलाइजेज द एसिडिक म्यूकोपॉलीसेक्राइड्स प्रेजेंट इन द मैट्रिक्स ऑफ कनेक्टिव टिश्यू के म्यूकोपॉलीसेक्राइड्स को कनेक्टिव टिश्यू को डैमेज करता है, जिससे कि स्किन अलग हो जाती है. डीएनएज, लाइपेज, फॉस्फोलाइपेज, प्रोटीएज, ये डिग्रेड करते हैं डीएनए, लिपिड, फॉस्फोलिपिड और प्रोटीन को होस्ट सेल के, और इफेक्टिवली होस्ट सेल के सेल्स को डैमेज, होस्ट सेल्स को डैमेज करता है एंड इन्फेक्शन कॉज करने में हेल्प करता है. न्यूट्रिशन, डीएनए, लिपिड्स और ये सब जब डैमेज होते हैं तो सेल, बैक्टीरियल सेल, इट गेट्स न्यूट्रिशन फॉर इट्स ग्रोथ एंड मल्टीप्लीकेशन. सो यहाँ पर इस डायग्राम में सारे जो हैं वो यूनिक ऑर्गेनिज्म, क्योंकि यहाँ पे सारे शो किए हुए हैं. सो यू कैन सी हियर दिस इज वन कोगुलेज एंजाइम. ठीक है. सरफेस प्रोटीन्स और सिक्रेटेड प्रोटीन्स अलग किए गए. सरफेस पर कोगुलेज एंजाइम है, प्रोटीन ए है, इलास्टिन बाइंडिंग प्रोटीन है, कोलाजन बाइंडिंग प्रोटीन है, फिब्रोनेक्टिन बाइंडिंग प्रोटीन है और क्लम्पिंग फैक्टर है जो कि सेल के सरफेस पर है और सेल को इन्फेक्शन कॉज करने में हेल्प करते हैं. सो व्हेन द स्टेशनरी फेज से लैग फेज से लॉग फेज में आता है तो इट लीड्स टू एक्सपोनेंशियल ग्रोथ फेज और वहाँ पर ये सारे फैक्टर्स एग्जिबिट होते हैं. सिक्रीटरी प्रोटीन्स में एंट्रोटॉक्सिन है, टॉक्सिक शॉक सिंड्रोम टॉक्सिन है, अल्फा टॉक्सिन है, बहुत सारे साइटोप्लाज्मिक मेम्ब्रेन पर बहुत सारे एंजाइम्स हैं जैसे बीटा लैक्टमेज है, क्रॉस लिंकिंग पेप्टाइड्स हैं, ये सारे हेल्प करते हैं इन्फेक्शन कॉज करने में. यहाँ पर अगेन विरलेंस फैक्टर्स को पिक्चराइज किया गया है. यू कैन ईजली सी दैट बाइंडिंग प्रोटीन्स हैं जो होस्ट प्रोटीन से बाइंड करने में हेल्प करते हैं. इम्यूनो IgG के FC पोर्शन से बाइंड करने के लिए प्रोटीन ए है. बहुत सारे एंजाइम्स हैं जैसे क्लम्पिंग फैक्टर्स, कोगुलेज, स्टेफिलोकाइनेज, हाइलुरोनिडेज एंड लाइपेज. माइक्रो कैप्सूल है जो फेगोसाइटोसिस से बचाता है. एक्सोटॉक्सिन्स हैं एंड ल्यूकोसिडिन्स, हीमोलाइजिन्स हैं जो कि इन्फेक्शन कॉज करने में हेल्प करते हैं, जो इस बैक्टीरिया को विरलेंट बनाते हैं जिससे ईजिली डिजीज कॉज कर सकता है, इवन
बहुत ही लाइफ थ्रेटनिंग डिजीजेस कॉज कर सकता है. सो वी हैव टॉक्ड अबाउट सेल एसोसिएटेड फैक्टर्स, जो फर्स्ट कैटेगरी है विरुलेंस फैक्टर्स की. सो सेल एसोसिएटेड फैक्टर्स हमने पहले भी बात करी, कैप्सुलर पॉलीसेक्राइड्स. तो ये एक्जो पॉलीसेक्राइड प्रोड्यूस करती हैं कुछ स्ट्रेन जो कि सेल को अडियर करने में और प्रोसेस डिवाइस हेल्प करने में. क्लिनिकल आइसोलेट्स जो है उनको क्लासीफाई किया गया 11 टाइप्स ऑन द बेसिस ऑफ कैप्सुलर पॉलीसेक्राइड इम्यूनोटाइपिंग. ये जो बैक्टीरिया कैप्सूल बनाते हैं, कैप्सूल भी अलग अलग टाइप के होते हैं और अलग अलग में 11 डिफरेंट टाइप्स के भी हो सकते हैं. 70-80% ऑफ सिग्निफिकेंट क्लिनिकल आइसोलेट बिलोंग टू कैप्सुलर सीरोटाइप 5 और 8. जो मेन एक टाइप है 5 और 8, उसके मोस्टली होते हैं. पेप्टिडोग्लाइकन एंड टेकोइक एसिड हमने पहले ही बात की, सेल वॉल कॉम्पोनेंट्स हैं. सेल वॉल में ये होते हैं और ये सेल को अडियर करने म्यूकोसल सर्फेस से और रिजिडिटी और उसमें हेल्प करते हैं. ठीक है, एडिजन्स हैं, फाइब्रोनेक्टिन बाइंडिंग प्रोटीन्स हैं, कोलेजन बाइंडिंग प्रोटीन है, क्लम्पिंग फैक्टर्स हैं, ये इस पेप्टिडोग्लाइकन में इनकॉर्पोरेटेड होते हैं जो फर्दर विलोलेंस में हेल्प करते हैं. सेल सरफेस प्रोटीन्स में प्रोटीन ए है जो कि बाइंड करता है एफसी रीजन से आईजीजी के और इंटरफेयर करता है विद द ऑप्शनाइजेशन एंड फेगोसाइटिसिस ऑफ द ऑर्गेनिज्म. इट एक्टिवेट्स कॉम्प्लीमेंट एंड इलिसिटिंग इमीडिएट एंड डिलेट टाइप हाइवर सेंसिटिविटी रिएक्शंस, इसको भी इनहिबिट करता है. ये इम्यूनोजेनिक है. एंटीबॉडीज आर फाउंड इन पेशेंट विद सीरियस स्टेफिलोकोकस ओरियस, उनमें एंटीबॉडीज डिटेक्ट कर सकते हैं क्योंकि वहां एंटीबॉडीज डेवलप होती है. प्रेजेंस ऑफ प्रोटीन ए प्रोवाइड्स बेसिस फॉर कोएग्लुटिनेशन रिएक्शन, जिसको हम फिर डिटेक्शन में या जो एंटीबैक्टीरियल पैथोलॉजिकल किट्स हैं उससे फिर हम उसको डिटेक्ट कर सकते हैं प्रोटीन ए के बेसिस पे. क्लंपिंग फैक्टर सेल बाउंड मटेरियल है जो फिब्रिनोजन से फिब्रिन में कन्वर्ट करता है और उसको क्लंप करने में हेल्प करता है. एक्स्ट्रा सेलुलर फैक्टर्स, इसके बारे में बात की, जैसे हमने कैटलेज एंजाइम जो हाइड्रोजन परऑक्साइड को यूं करके कन्वर्ट करता है एंड हाइड्रोजन परऑक्साइड कैन अक्यूमुलेट ड्यूरिंग बेटा बैक्टीरियल मेटाबॉलिज्म एंड आफ्टर फेगोसाइटोसिस. ठीक है, तो ये उसमें हेल्प करता है. कोगुलेज एंजाइम, पहले बात की, बाउंड या फ्री फॉर्म में हो सकता है. कोगुलेज एंजाइम को रिलीज भी कर सकता है या सेल मेम्ब्रेन पर प्रेजेंट भी हो सकता है कोगुलेज एंजाइम. ये कोगुलेज एंजाइम जो है स्टेफिलोकोकाई के सेल वॉल पर डायरेक्टली कन्वर्ट करता है फिब्रिनोजन टू फिब्रिन और स्टेफिलोकोकाई को क्लंप करने में हेल्प करता है जिससे कि वो फेगोसाइटोसिस से एस्केप कर जाता है. हाइलुरोनिडेज एंजाइम है जो हाइड्रोलाइज करता है हाइलुरोनिक एसिड को जो एसिडिक म्यूकोपॉलीसेक्राइड है कनेक्टिव टिश्यू में और इससे एंजाइम जो है स्प्रेड होता है स्टेफिलोकोकस को टिश्यूज में स्प्रेड होने में हेल्प करता है. 90% ऑफ द स्टेफिलोकोकस स्ट्रेन वो प्रोड्यूस करते हैं इस एंजाइम को. लाइपेजेस जो क्रॉनिक फ्रिनिकुलर्स पेशेंट्स होते हैं उनमें यह रहता है. फ्रिनिकुलोसिस के स्प्रेड ऑर्गेनिज्म क्यूटेनियस और सबक्यूटेनियस टिश्यूज में लिपिड्स को डैमेज करके वहां पर स्प्रेड होने में हेल्प करता है. इसके अलावा डीएनएज थर्मोन्यूक्लियस स्टेफिलोकाइनेज जो फिब्रिनोलाइजिन है फॉस्फेटेज एंजाइम भी सिक्रेट करता है ये ऑर्गेनिज्म. टॉक्सिन्स साइटोलाइटिक टॉक्सिन्स जो सेल को लाइज करती हैं ऐसी टॉक्सिन्स तो मेम्ब्रेन पर प्रेजेंट होते हैं ये सब्सटेंसेस और 4 टाइप के हिमोलाइजिन्स हैं अल्फा बीटा गामा डेल्टा एंड ल्यूकोसिडिन्स जो ल्यूकोसिडिन्स वाइट ब्लड सेल्स को लाइज करते हैं. अल्फा हिमोलाइजिन इट इज इनएक्टिवेटेड एट 70 डिग्री सेंटीग्रेड बट रीएक्टिवेटेड एट 100 डिग्री सेंटीग्रेड. It lies rabbit erythrocytes but less active against sheep and human red blood cells. Okay, toxic to macrophages, lysozyme, muscle tissue, renal cortex and circulatory system. हमने पहले ही बात की थी cephalococcus जो है वो beta hemolysis ज्यादा show करता है लेकिन उसके पास alpha hemolysin भी है. Beta hemolysin sphingomyelinase hemolytic for sheep cell but not for human and rabbit cell. तो वहां पर हमको बीटा हेमोलाइसिस दिखी थी अगार प्लेट पे क्योंकि वहां पर हमने शीप ब्लड डाला था. एग्जिबिट हॉट कोल्ड फेनोमेनन दैट मींस हीमोलाइजिंग बीइंग इनिशिएटेड एट 37 डिग्री सेंटीग्रेड बट बिकम एविडेंट ओनली आफ्टर ठंडा करते हैं हम उसी के बाद ही नजर आएगी. गामा हीमोलाइजिन इट कंपोज ऑफ 2 सेपरेट प्रोटीन्स हैं उसमें जो कि हीमोलाइसिस में हेल्प करते हैं. डेल्टा हीमोलाइसिस भी शो करता है बैक्टीरिया. डिटर्जेंट लाइक इफेक्ट सेल मेम्ब्रेन पे जो डिटर्जेंट जैसे लिपिड्स को अलग कर देता है मिसल बना देता है ऐसे ही इरिथ्रोसाइट्स ल्यूकोसाइट्स मैक्रोफाज और प्लेटलेट के जो सेल मेम्ब्रेन में कॉम्पोनेंट्स हैं उनको लिपिड्स हैं उनको क्लम्प करके अलग कर देता है और इन सेल्स को लाइज कर देता है होस्ट के. ल्यूकोसिडिन्स ये कंपोज ऑफ SNF कंपोनेंट से बने होते हैं डैमेज करते हैं पॉलीमॉर्फो न्यूक्लियर सेल्स के आपके एंड मैक्रोफाजेस को एंड इट इज ग्रुप्ड एज सिनर्जो हिम्नोट्रॉपिक टॉक्सिन है ये जो कि टॉक्सिक रेड ब्लड सॉरी व्हाइट ब्लड सेल्स को डैमेज करता है.
एंट्रोटॉक्सिन्स में स्टेफेलोकोकल फूड पॉइजनिंग कॉज करता है स्टेफेलोकोकल कंटामिनेटेड फूड में, और 9 टाइप ऑफ एंटीजेनिक प्रॉपर्टीज शो करता है, A, B, C1, C2, C3, D, E, H, N, I. टॉक्सिन ए के केसेस सबसे ज्यादा नजर आते हैं, इसके अलावा ये और भी दूसरे टॉक्सिन्स हैं, बट दीज टॉक्सिन दे शो रेजिस्टेंस टू गट एंजाइम्स एंड इवन दे आर नॉट डैमेज. टॉक्सिन क्योंकि एक केमिकल है, एक प्रोटीन होता है कई बार जो कि फूड को गर्म करने पर खत्म हो जाता है. जो टॉक्सिक डिजीजेज हैं, फूड पॉइजनिंग है, ये टॉक्सिन के कारण हो रही है. तो अगर फूड में अगर बैक्टीरिया नहीं है लेकिन टॉक्सिन है तो भी फूड पॉइजनिंग होती है. तो बैक्टीरिया भले ही हट गया, टॉक्सिन है तो भी डिजीज होगी, और टॉक्सिन नहीं है और बैक्टीरिया है तो डिजीज नहीं होगी. तो ये जो टॉक्सिन है वो कई बार फूड को आपने अच्छे से पका लिया है, ठीक है, इवन अगर अच्छे से नहीं पकाया है तो भी फूड पॉइजनिंग हो सकती है. तो दिस टॉक्सिन इट सर्वाइव्स बॉइलिंग फॉर 30 मिनट्स. तो अगर टॉक्सिन है तो भी फूड पॉइजनिंग हो सकती है. कॉमन फूड आइटम्स जिनके थ्रू ये फूड पॉइजनिंग होती है, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन रिच फूड्स, मीट एंड फिश, मिल्क एंड मिल्क प्रोडक्ट्स कुक्ड एंड लेफ्ट एट रूम टेम्परेचर पे, जिनको छोड़ दिया गया वहां पे ये टॉक्सिन बैक्टीरिया ग्रो हो सकता है, टॉक्सिन सिक्रेट कर सकता है और फूड पॉइजनिंग कॉज कर सकता है. नाउ टॉकिंग अबाउट एपिडेमियोलॉजी ऑफ स्टेफेलोकोकस ऑरियस, सो द सोर्सेज ऑफ इन्फेक्शन आर द फूड हैंडलर्स, जो कैरियर्स होते हैं फूड के, वेंडर्स हैं, ठीक है, जो साफ सफाई का ध्यान नहीं रखते हैं. रिकवरी विद इन 24 to 48 hours में जिसको भी इन्फेक्शन हुआ है वो कर सकता है. टॉक्सिन इट एक्ट्स डायरेक्टली ऑन हमारे इस पे इंटेस्टिनल सिस्टम पे. एंट्रोटॉक्सिन है सुपर एंटीजन के जैसे एक्ट करता है. टॉक्सिन इज एंटीजेनिक, न्यूट्रलाइज बाय स्पेसिफिक एंटीटॉक्सिन, से इसको न्यूट्रलाइज किया जा सकता है, और इस टॉक्सिन को हम इजिली डिटेक्ट कर सकते हैं विद द हेल्प ऑफ एलाइजा एंड लेटेक्स एग्लूटिनेशन किट्स. टॉक्सिक शॉक सिंड्रोम टॉक्सिन एक बनाता है ये बैक्टीरिया, सुपर एंटीजन है वो भी जो टॉक्सिक शॉक सिंड्रोम कॉज करता है. मोस्ट ऑफ दिस TSST प्रोड्यूसिंग स्ट्रेन बिलोंग्स टू बैक्टीरियोफाज ग्रुप 1, फास्ट टाइपिंग की गई उस बैक्टीरिया की. एक्सफोलिएटिव या एपिडर्मोलाइटिक टॉक्सिन दो टाइप की है, ETA-A एंड ETA-B. ETA-A हीट स्टेबल है क्योंकि वो क्रोमोसोमल है, ETA-B हीट लेबाइल है क्योंकि वो प्लाज्मा मीडिएटेड टॉक्सिन है. Produced by some of the strains of Staphylococcus aureus, ये proteins को lyse करती हैं ये toxins, dissolve करती हैं mucopolysaccharides के, इसलिए skin के ऊपर की जो layer है वो उतरने लगती है, जिसको हम बोलते हैं epidermal splitting, और जिससे blisters produce होते हैं. Staphylococcal scalded skin syndrome इस disease को नाम दिया है, and severe form में Ritter's disease जो newborns में होती है, या toxic epidermal necrolysis जो older patients में होती है वो भी ये cause कर सकता है. नेक्स्ट वीक विल टॉक अबाउट दीज डिजीजेज इन डिटेल्स. सो नेक्स्ट इज स्टेफेलोकोकल डिजीजेस. स्टेफेलोकोकाई हमारे बॉडी के डिफरेंट पार्ट्स में डिजीजेस कॉज कर सकता है. एज यू कैन सी हियर विल सी दीज डिफरेंट डिजीजेस. क्लिनिकल सिंड्रोम्स जो कॉज करता है, क्यूटेनियस इन्फेक्शन जो स्किन पे कॉज करता है, डीप इन्फेक्शन बोन में या एंडोकार्डियम में, एक्सफोलिएटिव डिजीजेस, टॉक्सिक शॉक सिंड्रोम एंड स्टेफेलोकोकल फूड इंटॉक्सिकेशन और फूड पॉइजनिंग. इन्फेक्शन में मैकेनिज्म ऑफ एक्शन इस बैक्टीरिया का सिंपली ये है, कोकाई ये डैमेज स्किन में, म्यूकोजा में, टिश्यू के साइट में एंटर होता है, वहां पर कोलोनाइज करता है बाय अडहियरिंग टू सेल्स या एक्स्ट्रा सेलर मैट्रिक्स को, फेगोसाइटोसिस से बचता है, इवेड द होस्ट डिफेंस मैकेनिज्म और वहां मल्टीप्लाई करके टिश्यूज को डैमेज करता है एंड इन्फेक्शन कॉज करता है. सो फर्स्ट कैटेगरी ऑफ डिजीजेस कॉज्ड बाय स्टेफेलोकोकाई आर क्यूटेनियस इन्फेक्शंस. फर्स्ट इज फॉलिक्यूलाइटिस. फॉलिक्यूलाइटिस, आइटिस वर्ड जहां आएगा दैट मींस इन्फ्लेमेशन, ठीक है. फॉलिकल, इट इज इन्फ्लेमेशन ऑफ द हेयर फॉलिकल, इसलिए उसको नाम दिया है फॉलिक्यूलाइटिस. हियर यू कैन सी नॉर्मल हेयर फॉलिकल है और यहां पर इन्फेक्शन हुआ है, डीप या सुपरफिशियल इन्फेक्शन है, यहां पर डीप इन्फेक्शन है. सो दैट लीड्स टू फॉलिक्यूलाइटिस, ठीक है. अ स्मॉल रेड बम्प और पिंपल डेवलप्स एट इन्फेक्शन साइट ऑफ हेयर फॉलिकल, यहाँ पर ऐसे हेयर फॉलिकल के जैसे डेवलप होता है बाल के रूट है, रूट में अगर इन्फेक्शन डेवलप होता है तो दैट इज कॉल्ड एज फॉलिक्यूलाइटिस. दूसरा इन्फेक्शन इज स्टाई. अ स्टाई इज अ फॉलिक्यूलाइटिस अफेक्टिंग वन और मोर हेयर फॉलिकल्स ऑन द एज ऑफ द अपर और लोअर आईलिड. हमारे ये आईलिड के ऊपर और नीचे वाले जो हेयर फॉलिकल्स हैं, हेयर्स हैं, वहां पर अगर कोई इन्फेक्शन होता है बिकॉज ऑफ स्टेफेलोकोकस ऑरियस तो उसको हम स्टाई बोलते हैं, ठीक है. सो दीज आर द टू इन्फेक्शन, ये क्यूटेनियस स्किन के इन्फेक्शन है.
third is furnicle or boils, ये भी staphylococcus aureus cause करता है. Furnicle is deep seated infection, थोड़ा deep है ये infection, originating from folliculitis. Folliculitis से शुरू होता है लेकिन अंदर तक पहुंच जाता है. It if infection extends from follicle to neighbor tissues में भी अगर फैल जाता है तो that becomes furnicle or boil. इस type का दिखता है. It causes redness, swelling and severe pain, commonly found on the neck, armpit और groin regions में. ठीक है, ऐसे regions जहां पर हम easily ध्यान नहीं दे पाते हैं वहां पर ये infection फैल जाता है. Carbuncule is an aggregation of infected furnicles. Carbuncules may form large abscess. ऐसे furnicles या boils बहुत सारे जब हो जाते हैं एक ही जगह पे और infection पे बिल्कुल ध्यान नहीं देगा, बहुत ज्यादा अगर spread हो जाता है तो it leads to formation of carbuncle. It is a large area of redness, swelling and pain, punctuated by several sites of drainage and pus. Even pus can come out from this. So that is carbuncle. Impetigo, ये पूरा superficial skin infection है. इसमें blisters या sores हो जाते हैं face पे, neck पे and different parts of face, neck and hands and diaper area sometimes. It is characterized by watery bristles, जिसमें से पानी बाहर आता है, which becomes pustules and then honey colored crust हो जाती है उसकी. इस type से impetigo, इसको impetigo कहा जाता है and this is also caused by staphylococcus aureus. तो ये skin के infections है. Mucoskeletal infections कई बार ये cause करता है. Septic arthritis. Septic arthritis में knee, shoulder, hip or phalanges में ये infection cause करता है. Sepsis हो जाता है. Arthritis is pain of joints. वहाँ पर sepsis होने लगता है. Infection blood में भी bacteria जाने लगता है. Osteomyelitis, that is bone से related infection. Children में जहाँ long bones हैं आपके leg की, जो longest femur and tibia, वहाँ पर या फिर adults में vertebrae में infection cause करता है. Pyomyostasis, that is skeletal muscle का infection and bursitis. ये सारे infection जो है staphylococcus aureus cause कर सकता है. Osteomyelitis, that is inflammation of bone. You can see there is inflammation of bone, जो अंदर की bone है वहाँ पर ये infection cause कर चुका है. तो bacteria it reaches the bone with the help of bloodstream. Injury के बाद कोई deep infection है, cut है, वहाँ पर जो bacteria है उसको entry मिल गई, bone तक पहुँच गया, ऊपर deep cut था. Clinical features में pain होगा, osteomyelitis में pain है, swelling है, bone का shape change हो जाएगा, defective healing, proper healing नहीं होगी, कुछ pus वगैरह बाहर आएगा. Diagnosis में हम X-ray, MRI या bone के aspirates, bone में से निकलने वाले liquid में से identify कर सकते हैं staphylococcal का infection. Periosteosis, that is inflammation of the periosteum, जो bone के बाहर की covering होती है, जिसको periosteum बोलते हैं. Clinical features में fever हो सकता है, localized वहाँ पे उस जगह पर pain हो सकता है and WBCs की lysis हो सकती है. Diagnosis में हम needle के through निकाल करके सब periosteal fluid को निकाल करके उसमें detect कर सकते हैं staphylococcus aureus है तो नहीं, अगर है तो उसका infection हो सकता है. Respiratory infection, respiratory tract के infection भी cause करता है staphylococcus aureus, जिसमें tonsillitis, infection of tonsils, pharyngitis, inflammation of pharynx, sinusitis, inflammation of sinusitis, otitis, bronchopneumonia है, lung में भी abscesses, fluid का जमा होना हो सकता है, emphysema, ये सारी diseases cause कर सकता है. Central nervous system में abscesses, meningitis, जो meninges हैं उनका inflammation and intracranial, cranium के भी infections cause कर सकता है. इतना deep तक staphylococcus aureus पहुंच सकता है, पर ये तभी होता है जब उस लेवल तक का कट हो, स्किन अंदर तक कटी हुई हो, कोई गहरा घाव हो जिसके थ्रू staphylococcus aureus को एंट्री मिलती है. एंडोवैस्कुलर, आपके एंडोवैस्कुलर का मतलब आप समझते ही हैं, रिलेटेड टू ब्लड एंड ऑल. सो आपके तो बैक्टीरीमिया, दैट इज प्रेजेंस ऑफ बैक्टीरियम इन द ब्लड. सेप्टिसीमिया, प्रेजेंस ऑफ बैक्टीरिया इन दिस ब्लड में आपके, तो दैट इज सेप्टिसीमिया. पाइमिया एंड एंडोकार्डाइटिस, इवन इन्फ्लेमेशन ऑफ द एंडोकार्डियम, दैट मीन्स इन्फ्लेमेशन ऑफ द मेम्ब्रेन्स ऑफ द हार्ट. दिस बैक्टीरियम कैन ऑल्सो कॉज यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन. सो ऑलमोस्ट ऑल पार्ट्स ऑफ द बॉडी में इन्फेक्शन कॉज कर सकता है, इन्फ्लेमेशन कॉज करता है. नेक्स्ट कैटेगरी ऑफ डिजीजेज कॉज बाय स्टेफेलोकोकाई में है इंटॉक्सिकेशन, दैट मीन्स टॉक्सिन के, बैक्टीरिया की टॉक्सिन के कारण होने वाली डिजीजेस. सो डिजीजेस कॉज बाय स्टेफेलोकोकल एक्सोटॉक्सिन के कारण, जो कि प्रोड्यूस होती है जब होस्ट या तो इन्फेक्टेड हो या इन्फेक्शन हो चुका है और बैक्टीरिया अब टॉक्सिन रिलीज कर रहा है. तो तीन टाइप की टॉक्सिकेशन है, फूड पॉइजनिंग, टॉक्सिक शॉक सिंड्रोम एंड स्टेफेलोकोकल स्केल्डेड स्किन सिंड्रोम.
food poisoning, enterotoxin hai, that means toxin of the intestine. So enterotoxin is responsible for manifestation of staphylococcal food poisoning. Mein 9 types of enterotoxins hai, jaise humne baat ki thi, A, B, C, 1, 2, 3, D, E, F, D, E, H and I. It usually occurs when preformed toxins ko humne khaya hai. Food hai, food pakaya gaya, uske pehle bacteria wahan grow ho chuka tha, toxin release kar chuka tha. अब उसके बाद फूड को पकाया गया लेकिन प्रॉपरली कुक नहीं किया गया तो टॉक्सिन अभी भी वहां पर प्रेजेंट है. हमने बात की थी कि ये जो टॉक्सिन है ये 30 डिग्री इट कैन टॉलरेट फॉर 30 मिनट्स के लिए ये टेम्परेचर को टॉलरेट कर सकती है. बॉइलिंग 30 मिनट्स की बॉइलिंग को भी टॉलरेट कर जाती है. तो अगर उतने से ज़्यादा 30 मिनट से ज़्यादा बॉइल नहीं किया तो टॉक्सिन वहाँ रह जाएगा और उस फूड को जब हम खाएंगे तो भले ही उसमें बैक्टीरिया नहीं है लेकिन टॉक्सिन होने के कारण फूड पॉइजनिंग हो सकती है. द टॉक्सिन एक्ट्स डायरेक्टली ऑन द ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम पे काम करती है टू कॉज द इलनेस रेदर देन गट म्यूकोजा. तो इलनेस कॉज करती है, गट म्यूकोजा पे एक्ट नहीं करती, हमारे बॉडी के नर्व्स पर एक्ट करती है जिसके कारण लूज मोशंस, डायरिया, वॉमिटिंग शुरू हो जाती है. द कॉमन फूड आइटम्स जो रिस्पॉन्सिबल होते हैं इस केस में आर मिल्क एंड मिल्क प्रोडक्ट्स, क्योंकि हम मोस्टली उनको बहुत कम पकाया जाता है बिकॉज ऑफ दे प्रोटीन रिच हैं. तो प्रोटीन डी नेचर ना हो इसलिए हम उनको कम पकाते हैं, मीट, फिश एंड आइसक्रीम्स, तो वहाँ पर से फूड पॉइजनिंग हो सकती है. सोर्स ऑफ इन्फेक्शन मोस्टली फूड हैंडलर होता है जो कि ऑलरेडी खुद ही इन्फेक्टेड होता है स्टेफलोकोकाई से और उसके थ्रू फूड में ये बैक्टीरिया पहुंचता है. इंक्यूबेशन पीरियड इज 2 to 6 आवर्स. किसी भी चीज़ को खाने के 2 to 6 आवर्स में आपको सिम्टम्स नजर आ सकते हैं. क्लिनिकल सिम्टम्स में आपको नौशिया, वॉमिटिंग, डायरिया और एब्डोमिनल क्रैम्प्स हो सकते हैं. द इलनेस इज यूजुअली सेल्फ लिमिटेड ही है, रिकवरी अपने आप हो जाती है 1 दिन या 2 दिन में, राइट. स्टेफिलोकोकल टॉक्सिक शॉक सिंड्रोम, STSS शॉर्ट फॉर्म दिया है, ये एसोसिएटेड है विद इन्फेक्शन ऑफ म्यूकोसल और सिक्वेस्टर साइट्स बाय TSST, जिसको हम एंट्रोटॉक्सिन टाइप F बोलते थे, जिसको स्टेफिलोकोकस ओरियस प्रोड्यूस करता है. ये एक फेटल मल्टी सिस्टम डिजीज है जिसमें बहुत सारे सिम्टम्स होते हैं. हाई फीवर हो सकता है, हेडेक हो सकता है, वॉमिटिंग हो सकती है, डायरिया हो सकता है, कंजंक्टिवल रेडनिंग हो सकती है, ब्लड प्रेशर भी लो हो सकता है, हाइपोटेंशन, स्किन पे रैशेज आ सकते हैं और यहाँ तक कि किडनी फेल भी हो सकती है. लाइफ थ्रेटनिंग डिजीज भी कॉज करता है सकता है स्टेफिलोकोकाई. पहले भी हमने कहा था 2 टाइप के STSS है. 1 इज मेंस्ट्रुअल एसोसिएटेड STSS, दैट इज टॉक्सिक शॉक सिंड्रोम है. हियर कॉलोनाइजेशन ऑफ स्टेफिलोकोकस अक्यर्स इन द वेजाइना ऑफ द मेंस्ट्रुएटिंग वुमन हु यूज हाईली एब्जॉर्बेंट वेजाइनल टैम्पून्स यूज करते हैं, जिसको प्रॉपरली चेंज नहीं किया गया या फ्रीक्वेंटली चेंज नहीं किया गया है, तो ये STSS हो सकता है. नॉन मेंस्ट्रुअल एसोसिएटेड भी होता है जहाँ पे कॉलोनाइजेशन होता है स्टेफिलोकोकस ओरियस का, जो सर्जिकल वूंड्स वगैरह में कॉलोनाइज कर जाता है, कहीं पर कट है, कोई गहरा घाव है, वहां पर अगर इन्फेक्शन होता है तो भी कई बार ये STSS कॉज कर देता है ये बैक्टीरिया. थर्ड कैटेगरी ऑफ इंटॉक्सिकेशन कॉज बाय दिस बैक्टीरियम स्टेफिलोकोकल स्केल्डेड स्किन सिंड्रोम, इसको क्वाड्रपल एस या SSS नाम दिया है. एक्सफोलिएटिव टॉक्सिन, ये एक्सफोलिएटिव टॉक्सिन जो प्रोड्यूस करता है स्टेफिलोकोकस वो रिस्पॉन्सिबल है. ये स्किन डिजीज है आउटर लेयर ऑफ एपिडर्मिस के और ऊपर से जो स्किन है वो उतरने लगती है. इसके 2 फॉर्म्स हैं STSS के, सीवियर फॉर्म एंड माइल्डर फॉर्म. न्यूबॉर्न बेबीज में इसको रिटर्स डिजीज बोलते हैं. माइल्डर फॉर्म जो उसका होता है उसको पेमिफिगस न्योनेट्रम बोलते हैं. ओल्डर पेशेंट्स में इसे टॉक्सिक एपिडर्मल नेक्रोलाइसिस बोलते हैं या बल्बस इम्पैटिगो बोलते हैं माइल्डर फॉर्म को. कैन सी हियर रिटर्स डिजीज में स्किन जो है पूरी निकल रही है इस बच्चे की, ये सीवियर फॉर्म है. ये थोड़ा माइल्डर फॉर्म है इसका पेमिफिगस न्योनेटोरम, यहाँ पर स्किन कई कम जगह से निकल रही है. यू कैन टॉक्सिक एपिडर्मल नेक्रोलाइटिक, ये ओल्डर एज पेशेंट्स में कैन सी द स्किन इज कमिंग आउट एंड दिस इज बल्बस इम्पिटिगो. यहाँ पर इम्पिटिगो में ऐसे बल्ब्स बन गए हैं, पस भरे सेल्स हैं ये. सो दिस इज स्किन टॉक्सिक, ये भी टॉक्सिन के कारण है. मोड ऑफ ट्रांसमिशन, किसी व्यक्ति को लीजन्स है उसके थ्रू हमारे पास आ सकता है. एयरबॉर्न ड्रॉपलेट से ट्रांसमिट हो सकता है, एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में इन्फेक्शन ट्रांसमिट हो सकता है, या एसिम्प्टोमेटिक कैरियर, ऐसा व्यक्ति जो ठीक खुद तो ठीक हो गया है लेकिन अभी भी बैक्टीरिया उसकी बॉडी में है और वो भी ट्रांसमिट कर सकता है इस बैक्टीरियम को, और इस बैक्टीरियम के ट्रांसमिट होने के बाद हेल्दी पर्सन में वो इन्फेक्शन कॉज कर सकता है और इन्फेक्शन कॉज करने के बाद इनमें से कोई भी डिजीज कॉज कर सकता है, प्रोवाइडेड वो किस बॉडी के किस पार्ट को कॉलोनाइज करता है उस बेसिस पर डिजीज हो सकती है. कि प्रिवेंशन के लिए नॉर्मल हाइजीनिक मेथड्स लाइक यूजिंग वॉशिंग योर हैंड्स फ्रीक्वेंटली,
वूम्स जो है उनको कवर करके रखा जाए, डस्टी ना हो, डर्ट डस्ट ये सारी चीजें स्प्रेड ना हो. रिड्यूसिंग यूजेज ऑफ टैम्पोन्स, उसको फ्रीक्वेंटली यूज किया जाए, ज्यादा देर के लिए चेंज किया जाए. अवॉइड शेयरिंग पर्सनल केयर आइटम्स, खुद के पर्सनल केयर आइटम्स को हम शेयर ना करें, और स्पेशली ऐसे व्यक्ति से जो इन्फेक्टेड रहा हो या जिसको भी इन्फेक्शन हो. कुकिंग एंड स्टोरिंग फूड प्रॉपरली, फूड स्टोरेज अगर प्रॉपर होगा, कुकिंग प्रॉपर होगी, तो जो एंट्रोटॉक्सिन है उसके स्प्रेड होने के चांसेस कम है. ट्रीटमेंट विद ड्रग्स, ए वैरायटी ऑफ एंटीबायोटिक थेरेपीज अवेलेबल है, वैंकोमाइसिन वगैरह, वूंड का ड्रेनेज है, उसका प्रॉपर ड्रेसिंग एंड ऑल, डिवाइस का रिमूवल है कई बार विमेन में, दोज हु सी इन्फेक्शन थ्रू वजाइनल इन्फेक्शन के लिए, और जो डेड टिश्यूज हैं उनको रिमूव करके फिर उसको प्रॉपर ड्रेसिंग से ट्रीट किया जा सकता है. लेबोरेटरी डायग्नोसिस इज इम्पॉर्टेंट फ्रॉम माइक्रोबायोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से. तो हम इन्फेक्शन के लिए जहाँ इन्फेक्शन हुआ है वहाँ का स्पेसिमेन लेते हैं, सैंपल लेते हैं, जहाँ पर जो पस है वूंड्स का, अगर रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन है तो नेजल स्वैब लेते हैं, फूड जिससे पॉइजनिंग हुई है उसका सैंपल, ब्लड का सैंपल या स्पूटम का सैंपल लेकर चेक कर सकते हैं कि स्टेफालोकोकस ओरियस का इन्फेक्शन है या नहीं है. स्टेफालोकोकस ओरियस को इन सैंपल में से हम आइडेंटिफाई करेंगे ऑन द बेसिस ऑफ वो सारे फीचर्स जो हमने शुरू में बैक्टीरिया की क्वालिटीज या कैरेक्टर्स के जैसे पढ़े थे. सो फर्स्ट इज डायरेक्ट माइक्रोस्कोपी. माइक्रोस्कोप में अगर आपको पस सैंपल या स्पूटम में जो भी आपने सैंपल लिया उसमें अगर आपको ग्राम पॉजिटिव कोकाय टेट्राइड्स या क्लस्टर्स के फॉर्म में मिलते हैं तो दैट मीन्स स्टेफालोकोकाय हो सकता है. ये हमने कैरेक्टरिस्टिक पढ़ी थी तो उसी कैरेक्टर के बेसिस पर हम आइडेंटिफाई कर रहे हैं. लेबोरेटरी डायग्नोसिस में हम हीमेटोलॉजिकल इन्वेस्टिगेशन कर सकते हैं, तो टोटल ल्यूकोसाइट काउंट फाइंड आउट कर सकते हैं. हमने जैसे बोला कि बैक्टीरिया जो है वो ल्यूकोसिडल है, तो नॉर्मली जो ल्यूकोसाइट काउंट होता है 4000 टू 10000 सेल्स पर मिलीलीटर क्यूब. अगर इन्फेक्शन हुआ है तो इन्फेक्शन में ल्यूकोसाइट्स को किल तो करता है, लेकिन कभी भी कोई इन्फेक्शन होता है तो हमारी बॉडी उन इस इन्फेक्शन से लड़ने के लिए ज़्यादा ल्यूकोसाइट्स बनाती है. तो WBCs का नंबर अगर 10000 से ऊपर गया है, जो नॉर्मल लेवल है हमारे WBCs का, दैट मीन्स कोई ना कोई इन्फेक्शन है, ल्यूकोसाइटोसिस बाद में शुरू हो गए. डिफरेंशियल ल्यूकोसाइट अगर हम काउंट, जो ल्यूकोसाइट्स अलग अलग टाइप के हैं, न्यूट्रोफिल्स, बेसोफिल्स, इओसिनोफिल्स, देन आपके मोनोसाइट्स और लिम्फोसाइट्स, उनका अगर हम अलग अलग काउंट फाइंड आउट करें तो नॉर्मल न्यूट्रोफिल काउंट हमारा होता है 80%. इन्फेक्शन के केस में अगर वो बढ़ जाता है दैट मीन्स कोई ना कोई इन्फेक्शन है. कौन सा इन्फेक्शन है दैट विल कम टू नो विद द हेल्प ऑफ बायोकेमिकल टेस्ट दूसरे डायग्नोसिस से. जैसे हम इस बैक्टीरिया जो सैंपल में जो बैक्टीरिया है उसको कल्चर कर सकते हैं ऑन ब्लड अगार. ब्लड अगार पे किस टाइप की लाइसिस है उसके बेसिस पर अगर हमें बीटा हीमोलाइसिस मिलती है तो हम बोल सकते हैं स्टेफालोकोकस ओरियस है. ग्राम स्टेनिंग के बेसिस पर बोल सकते हैं. हमने बोला था ये बैक्टीरियम जो है वो कोगलेज एंजाइम प्रोड्यूस करता है, तो हम कोगलेज टेस्ट करते हैं. कोगलेज टेस्ट में हम ह्यूमन प्लाज्मा 0.5 ml ऑफ प्लाज्मा लेते हैं, उसको हम मिक्स करते हैं विद दी जो पस में जो बैक्टीरिया है उसको ग्रो करते हैं, ब्रॉथ में एक्टिवेट करते हैं, ओवरनाइट ब्रॉथ में कल्चर करते हैं, फिर उसका हम 0.1 ml डालते हैं उस टेस्ट ट्यूब में. एक टेस्ट ट्यूब में हम नहीं डालते हैं और एक टेस्ट ट्यूब में, दोनों टेस्ट ट्यूब में, एक टेस्ट ट्यूब को हम कंट्रोल के जैसे यूज करते हैं, दूसरे में हम इनोकुलेशन करते हैं विद दी सेल्स फ्रॉम द पस और या स्पूटम से. इंक्यूबेट करते हैं 37 डिग्री सेंटीग्रेड फॉर 3 to 6 hours के लिए. प्लाज्मा अगर क्लॉट हो जाता है, ठीक है, और जैसे यहाँ पर आपका प्लाज्मा जो है ये वाले ट्यूब में क्लॉट हो गया है, फ्लो नहीं कर रहे, इट्स नो मोर लिक्विड, टिल्ट करने पर टेस्ट ट्यूब के इट हैज नॉट चेंज इट शेप. यहाँ पर कोगलेज नेगेटिव है, ये कोगलेज पॉजिटिव है, दैट मीन्स स्टेफालोकोकस ओरियस हो सकता है. सो कोगलेट्स टेस्ट करते हैं, ये स्लाइड पे भी हो सकता है या टेस्ट ट्यूब में भी हो सकता है. तो स्लाइड पे अगर हम करते हैं तो ये नेगेटिव टेस्ट है, यहाँ पर क्लंपिंग हो गई है प्लाज्मा की, विच इंडिकेट्स दैट द बैक्टीरियम इज कोगलेज पॉजिटिव. ओके, ट्यूब में कोगलेज टेस्ट करते हैं तो प्लाज्मा जो है वो कोगलेट कर जाता है. सो व्हेन वी ऐड दिस प्लाज्मा तो उसका कोगुलेशन होगा. इसके अलावा बहुत सारी बायोकेमिकल रिएक्शंस जो हमने वहाँ पर स्लाइड में पढ़ी थी, ठीक है, मिथाइलेट टेस्ट पॉजिटिव, देन DNAs, ये सारे टेस्ट करके भी हम देख सकते हैं. मैनिटॉल का फर्मेंटेशन करके देख सकते हैं, पिंक कलर इट शोज मैनिटॉल पॉजिटिव है, ये मैनिटॉल नेगेटिव, राइट. देन बैक्टीरियोफेज की टाइपिंग कर सकते हैं, फाज टाइप, सीरोलॉजिकल टेस्ट. कई बार ऐसी किट्स भी अवेलेबल हैं जहाँ पे बहुत सारे टेस्ट एक साथ हो जाते हैं. सो हियर ये माइक्रोस्कोपिक है, ये कोगुलेज टेस्ट है, दैट ए वैरायटी ऑफ दीज टेस्ट, यूरियाज है यहाँ पे, RG9, ऑर्निथिन, ये सारे टेस्ट का इनका जैसे मैंने बताया था पॉजिटिव और नेगेटिव का जो कॉम्बिनेशन है, दिस पॉजिटिव, ये पॉजिटिव, ये कुछ नेगेटिव, ये एक आइडेंटिफिकेशन में हेल्प करता है, आइडेंटिफिकेशन
सर्टिफिकेशन प्रोग्राम है जिसका कोड बुक है. इन सारे प्लस माइनस के कॉम्बिनेशन के बेसिस पर वो बताता है कि आईडी स्कोर जो है दैट इज 99.95% दैट इज स्टेफिलोकोकस ओरिस. तो ऐसे करके पैथोलॉजिकल लैब में हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं कौन सा बैक्टीरियम है और उसके बेसिस पर ट्रीटमेंट डिसाइड किया जा सकता है. बेंजाइल पेनिसिलिन मोस्ट इफेक्टिव है, मेथिसिलिन क्लोक्सासिलिन एटसेट्रा इसको यूज कर सकते हैं पेनिसिलिन प्रोड्यूसिंग स्ट्रेंस में. मार्सा जो मेथिसिलिन रेजिस्टेंट स्टेफिलोकोकस ओरियस है दे आर कॉजिंग ग्रेट प्रॉब्लम और बहुत ही रेजिस्टेंट है पेनिसिलिन और दूसरी बीटा लैक्टम एंटीबायोटिक्स तो उनको हम ट्रीट करते हैं विद द हेल्प ऑफ वैंकोमाइसिन एंड टेकोप्लानिन. ट्रीटमेंट ऑफ कैरियर्स बाय लोकल एप्लीकेशन ऑफ एंटीबायोटिक्स जैसे बेसिट्रोसिन वगैरह कहीं कोई घाव है वहां पर लगा के किया जाता है. Marsa that is most resistant strain of Staphylococcus. So even those acquired in community are penicillin resistant होते हैं, beta lactamase enzyme produce करते हैं और antibiotics को resistant होते हैं जैसे penicillin, methicillin, oxacillin and napicillin. So इनको हम दूसरी antibiotics use करके treat करते हैं. Corns एक अलग variety है स्टेफिलोकोकाई की. कोगुलेज नेगेटिव स्टेफिलोकोकाई जो कॉमनली पैथोजन के जैसे कभी कभी इन्फेक्शन कॉज करते हैं बट स्टिल दे आर इन्वॉल्व. स्टेफिलोकोकस एपिडर्माइडिस ये इन्फेक्शन कॉज करता है नियर हार्ट वॉल्व्स और इंट्रावेस्कुलर प्रोसेसेस के आसपास. स्टेफिलोकोकस सेप्रोफाइटिकस है ये यूरिनरी ट्रैक के इन्फेक्शन कॉज करता है मोस्टली इन दोज वेमेन विच आर सेक्शुअली एक्टिव. कॉर्न्स आर लेस कॉमनली इम्प्लीकेटेड एज पैथोजन्स और इसमें बहुत सारे बैक्टीरिया हैं जैसे एस होमिनस, एस हीमोलाइटिकस, कोहिनी, एस लंगडनियस, देन सैक्रोलाइटिकस, एस कैफेलरी, एस सिमिलेंस एंड एस वॉर्नरी. ये सारे बैक्टीरिया जो हैं ये इसमें आते हैं जो कोगुलेज नेगेटिव स्टेफिलोकोका है और इन्फेक्शन कॉज कर सकते हैं. सो स्टेफिलोकोका सप्रोफाइटिकस ये फ्रीक्वेंटली आइसोलेटेड है रेक्टम जेनिटल यूरिनरी ट्रैक में यंग वुमेन के. कॉजेटिव एजेंट है यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन का. सेकेंड मोस्ट कॉमन यूरिनरी पैथोजन है. कॉलोनी काउंट इसमें ज़्यादा भी हो सकता है. सो दिस वॉज ऑल रिगार्डिंग स्टेफिलोकोकल diseases. Thank you.